जी तो असल फ्रेंड्स मैं हूँ बशर और आप देख रहे हैं फोकसड आज मैं आपको बताऊँगा कर आप कि अगर आप एक नया तमीर हुआ घर खरीदने जा रहे हैं तो उसमें कौन कौन सी ऐसी मेन चीज़ें हैं जो आपको चेक करनी चाहिए ताकि आप अपने पैसे जो है वो खर्च करके या इस्तेमाल करके कम्फर्टेबल फ़ील करें ना कि आप परेशान हो तो इस मकसद के लिए मैंने कहा कि मैं अगर मुझे मैं आपको ये बताऊँ तो फिर ही आप चेक कर सकेंगे तो इसलिए चलिए अपने टॉपिक को शुरू करते हैं तो इसमें नंबर एक जो है वो मैं घर का नक्शा अगर घर किसी शहर में या सोसाइटी में गाँव वगैरह की दुकान नहीं नहीं रहा उ तो, तो वैसे ही घर बंदे बना लेते हैं अगर घर किसी शहर में या सोसाइटी में है तो आपने उसका नक्शा चेक करना है वो प्रूव है और दूसरे नंबर पे आपने देखना कि उसका स्ट्रक्चर ठीक बना हुआ है उसमें स्लैब कौन सी पड़ी है आर पड़ी है आर बी की पढ़ी जिसमें इस्तेमाल होती है इससे ये आपको इस तरह पता चलेगा कि आप कहेंगे और का की करना है। इससे आपको चल जाएगा कि आपकी स्लैब जो है तो वो आर सी सी की बनी है आर बी की नहीं बनी क्योंकि इंजीनियर है कभी भी आर बी की स्लैब रिकमेंड नहीं करता तो इसमें दूसरी बात आ जाती है जो चुनाई हुई है और उसमें आपने देखा है फर्शों में अगर टाइल लगी हुई तो जो टाइल है उसकी फिनिशिंग जो है वो ठीक होनी चाहिए टाइलें वो कोने ऊपर नीचे नहीं होनी चाहिए इसका मतलब है कि बी क्लास की टाइल जो वो यूज की है वो यूज़ की गई है और उसमें आपने देखना है कि बाथरूम फिटिंग एंड फिक्सर बाथरूम फिटिंग एंड फिक्सर जो है वो अच्छी कंपनी की होनी चाहिए और ये नहीं कि कोई आम लल्लू पर जो से वो कंपनियाँ वो पते लगा देते हैं देखते वो खूबसूरत होते हैं लेकिन वो थोड़ा सा ही चलते हैं

छत के ऊपर जो है देखना भी है पूछना भी है उसके बाद है, है वो बिल्कुल स्मूथ होनी चाहिए और पेंट जो है वो अच्छी क्वालिटी का ब्रांडेड पेंट लगाना चाहिए जो अच्छी कंपनी यानी कि पाकिस्तान में जो भी अच्छी कंपनीज हैं वो आपने कन्फर्म करना है कि पेंट कौन सी कंपनी का लगा हुआ है और उसके बाद आ जाता है तो, आपके दरवाजे और खिड़कियाँ खिड़कियाँ अगर एलुमिनियम की हैं तो आगे पूछ रहे हैं कि एलुमिनियम कौन कितने एम एम का लगा हुआ है यान पॉइंट का का तो, तो कोई नहीं लगाता घरों में जो बंदे घर बेचते हैं वो नहीं लगाते तो इसके बाद आ जाता है कि दरवाजे दरवाजे आपने देखने हैं कि खोखले दरवाजे हैं या कहीं कोई सॉलिड भी लगा हुआ है तो सॉलिड ही होना चाहिए और उनकी पॉलिश वगैरह भी आपने चेक करनी है कि अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए पेंट है तो पेंट अच्छा होना चाहिए उसके बाद आ जाता है अगर मार्बल का फ्लोर लगा हुआ है या सीढ़ी पे मार्बल लगा हुआ है तो उसकी स्कर्टिंग और कोने वगैरह जो है वो भी सही पॉलिश होनी वे होनी चाहिए और उनमें भी शाइन होनी चाहिए अगर आप फर्श पे खड़े हो तो आप अपना अक्स उसमें

अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें अगर चैनल पर नहीं आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें थैंक्स फॉर वॉचिंगाफिज